दोस्तों, आज हमारे चारों ओर बदलते मौसम के कारण लोग सर्दी खांसी से परेशान हैं। दवाई खाने के बाद भी खांसी ठीक नहीं हो रही है। यदि आप भी खांसी से परेशान हैं तो मेरे इस नुस्खे को अपनाकर देखिए। आपकी खांसी 1 से 2 दिन में बिल्कुल गायब हो जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले आपको 1.5 कप पानी लेना है और उसमें 5 तुलसी का पत्ता, 2 गोल मरीच, 1 लौंग, 1 छोटी इलायची, 1 छोटा सा टुकड़ा दालचीनी डालकर तब तक उबालना है जब तक कि पानी 1 कप न रह जाए। स्वाद के लिए आप इसमें नमक या गुड़ मिला सकते हैं और इसे सुबह शाम पीना है। दोस्तों, पीते के साथ ही आपकी खांसी ठीक होने लगेगी।